गाइज फाइनली मैं आज मतलब कि इससे बार अनबॉक्सिंग कभी नहीं है, कभी मैं करने वाला था टीवी का, लेकिन उसका मेरे को टाइम नहीं मिला। तो आज मैं सबसे बार अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। टीवी के लिए मैंने लेके आया JBL का स्पीकर बार 31। तो आज इसका अनबॉक्सिंग करूंगा और आपको छोटा सा साउंड टेस्ट करके दिखाऊंगा एंड फुल रिव्यू भी आएगा। अगर इस वीडियो पे एक अच्छा रिस्पॉन्स आता है तो मैं इसका 1 मंथ आफ्टर रिव्यू लेके जरूर आऊंगा। सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम अंकित और आप देख रहे हो अंकित गुरु चैनल को। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई जाके सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशन बेल को क्लिक कर देना, इस वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर करते हुए जाना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस प्रोडक्ट को मैंने खरीदा है फ्लिपकार्ट पर। मुझे ऐसा डील मिला ना, मैं क्या बताऊं, एकदम क्रेजी डील है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर आपको परचेज करना है इस वीडियो के बाद तो प्लीज डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से परचेज करें, मुझे कुछ कमीशन मिलेगा। सो बॉक्स आप देख सकते हो, बॉक्स कुछ इस तरीके से चेयर सिस्टम है। यहाँ पे इस तरीके से बॉक्स पैकेजिंग, अगर आप भी ऑनलाइन अगर परचेज करते हो तो आपको भी कुछ इस तरीके से मिलेगा बॉक्स। आपको इसके ऊपर कोई रैपर मेरे को नहीं मिला, तो आई थिंक सो आपको भी ऐसा कोई भी रैपर नहीं मिलेगा। सो लेट्स अनबॉक्स करते हैं इसको। सो गाइस डब्बा तो खुल चुका है, काफी ज्यादा सील वगैरह था। तो अब मैं देखता हूँ कि भाई ये डब्बा कहाँ से खुलेगा, बिकॉज अच्छा ये बॉक्स कुछ इस तरीके से खुलेगा। आप भी जब लोगे तो बहुत कंफ्यूजिंग है बॉक्स कहाँ से खुलेगा। ये दो साइड में दो लॉक है, एक इस साइड में एक इस साइड में भी आपको लॉक मिलता है, वो मैं आपको खोल देता हूँ। इसके बाद में ये कुछ इस तरीके से फ्लिप होगा एंड ये आपको ये है अलग हो जाएगा। सो फाइनली ये कुछ इस तरीके से खुलेगा और यहाँ पे कुछ टूल वगैरह मिलेगा। सबसे पहले तो मैं आपको ये टूल बता दूं, इधर आपको क्या मिलता है ये मैं निकालता हूँ पहले। सो ये साउंड बार है, ये ऑलमोस्ट आई थिंक सो 3.5 फीट या फिर 4 फीट का लग रहा है मेरे को। ये साउंड बार है, तो साउंड बार को मैं रखता हूँ इस पे। उसके बाद इसके अंदर आपको शायद कुछ टूल वगैरह मिलेगा, मैं आपको दिखाता हूँ खोल के। तो इसके अंदर आपको केबल्स है, यूजर मैनुअल है, वो सब मैं दिखा दूंगा। तो इसको भी रखते हैं साइड में। और यहाँ तो हो गया ब्लैंक। अब नीचे का तरफ आई थिंक सो बूफर होगा अपना, तो इसको भी हम लोग खोलते हैं। सो इस तरीके के बाद आपको यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए जाएंगे वो बॉक्स के रिगार्डिंग है कि कैसे इंस्ट्रक्शंस है। अब मैं इसको खोलता हूँ। तो बूफर को बेसिकली मुझे टान के निकालना होगा। सो लेट्स डू दिस। बस भाई बूफर निकल गया। बॉक्स के अंदर कुछ भी नहीं है, ब्लैंक है, सब सिर्फ कार्टून वगैरह है, देख सकते हो। तो बस बॉक्स हो गया ब्लैंक, ये अपना बूफर। लेट्स सबको खोल के दिखाते हैं। सो लेट्स इसको ओपन करके देखते हैं ये कैसा अपना मिलता है। तो ये अपना कट हो गया एंड साइड से दो चीज निकल गया। अब मैं इसको, ओ माय गॉड बहुत ज्यादा भारी है, ये तो अनएक्सपेक्टेड साइज में भारी है ये। सो लेट्स फर्स्ट मुखड़ा देख सकते हो कैसा लग रहा है। सो यहाँ देख सकते हो, यहाँ पे ये आपको ऐसा दिख रहा है ब्लैक कलर का, यहाँ JBL लिखा है, साइड में आपका लोगो है एंड दूसरा साइड में भी आपको लोगो मिलता है। और फ्रंट एकदम क्लीन है, साइड वगैरह सब कुछ क्लीन है। पीछे की तरफ अगर मैं दिखाऊं तो पीछे में आपको बास का ऑप्शन मिलता है, बहुत ज्यादा साइज होल देख सकते हो। नीचे में आपको एक पावर केबल मिलता है और ये सब आपको यहाँ पे कुछ इंफॉर्मेशन किया है। नीचे की तरफ अगर मैं आपको दिखाऊं, पीछे अगर नीचे की तरफ दिखाऊं तो नीचे की तरफ एक स्पीकर है जो कि डाउन की तरफ है। तो ये साउंड बार है, साउंड बार को भी हम लोग खोल देते हैं। अब ये देख सकते हो, ये है साउंड बार 450 वॉट का। सो ये जो साउंड बार है ना, ये आप यहाँ से भी आप साउंड है, यहाँ से भी आपका होल दिया, मतलब यहाँ से भी साउंड आएगा एंड यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हो। एंड यहीं पे आपको डिजिटली लाइट भी मिलता है, जहाँ पे आप कंट्रोल वगैरह सब देख सकते हो। यहाँ पे कुछ आपको इंफॉर्मेशन वाला टैग है। सो ब्लूटूथ है, HDMI है, डॉली स्पीकर है, JBL बार 3.1 लिखा हुआ है और यहाँ पे लिखा है 4K साउंड्स एंड ऑल। और पीछे की तरफ अगर मैं आपको दिखाऊं तो नीचे में आपको 2 रबर पैडिंग दिया जाता है और यहाँ पे आपको 2 HDMI केबल है। यहाँ पे आपको USB पोर्ट है, यहाँ पे आपका एक और केबल है, यहाँ पे भी 2 HDMI केबल दिया गया और यहाँ पे आपका यहाँ पे पावर केबल है। बॉक्स के अंदर ये छोटा बॉक्स मिलता है जिसके अंदर सारा एक्सेसरीज आपको रिमोट से लेके यूजर मैनुअल बुक सब कुछ मिल जाता है। सबसे पहला है अपना यूजर मैनुअल बुक, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ लिखा हुआ है JBL 3.1। अगर आपको पढ़ना है तो पढ़ो यार, मुझे तो नहीं पढ़ना है, फिर भी मैं खोल के दिखा देता हूँ। इसके अंदर आई थिंक वारंटी वगैरह भी आपको मिल जाएगा। इसके अंदर आपको एक यूजर मैनुअल बुक मिलता है और एक आपको JBL का कुछ तो मिलता है, एक और आपको शायद ये वार्निंग का कुछ लोगो दिया है, तो ये भी आप पढ़ ले अगर आपको पढ़ना है तो। और दूसरा आपको मिलता है एक HDMI पोर्ट 2, दूसरा नेक्स्ट HDMI पोर्ट और दूसरा आपको मिलता है यहाँ पे 2 पावर केबल मिलता है।
ऑब्वियसली एक साउंड बार के लिए होगा और एक आपका बूफर के लिए होगा। उसके बाद में आपको रिमोट के लिए 2 बैटरी मिल जाता है। यहाँ पे आपको कुछ एक्सेसरीज और है जो कि मैं बताऊंगा वीडियो में कि कहाँ पे क्या कैसे यूज करना है। यहाँ पे और 2 आपको एक्सेसरीज मिलता है जो कि आई थिंक वॉल माउंट के लिए होगा। यहाँ पे आपको एक रिमोट दिख रहा है जो कि बहुत अच्छा प्रीमियम क्वालिटी का रिमोट लग रहा है। यहाँ पे आपको एक केबल मिल जाता है 3.mm टू 3.mm मेल टू मेल है ये आपका टीवी के लिए होगा। आई थिंक अभी फोन लगा के कर सकते हैं। ये आपका एक AC एडेप्टर है। आई थिंक ये आपका बूफर के लिए होगा। तो यहाँ पे ये और आपके और एक और कुछ मिल जाता है, वो कुछ ये है। अच्छा, ये आपका अगर आपको वॉल माउंट करना है तो ये आपको पेपर दिया गया है कि ये पेपर कट करके चिपका के ये कुछ जो है कर सकते हो। सो देख सकते हो उस जगह पे मैंने स्पीकर रखा है। यहाँ पे आपको JBL का रिमोट दिख जाए कुछ इस तरह का। बेसिक क्वालिटी है, प्लास्टिक का है, नॉट बैड नॉट गुड। और नीचे में 2 सेल्स लगते हैं जो कि आपको इनबॉक्स आपको मिल जाएगा, दोनों सेल। और इसको मैं क्लिप करता हूँ। और यहाँ पे मैं देखो एक चीज़ मैं आपको बता, ऑन ऑफ है, मैं आपको कुछ बता, ऑन ऑफ है, वॉल्यूम के लिए है, बैक पॉज ये सब है। यहाँ पे आप ऑडियो सिंक्स वगैरह कुछ कर सकते हैं। यहाँ पे बेस के लिए अलग से दिया हुआ है तो प्लस माइनस कर सकते हैं। और मैं एक चीज़ बता दूँ, बेस तो भाई क्या कहूँ, ओ माय गॉड, मतलब कि अगर आपका मतलब बोलूँ तो पुराना घर है या फिर टीना का घर है तो भाई टीना भी डांस करेगा आपका म्यूजिक के साथ, बिकॉज ऐसा इसका बेस है। मतलब काफ़ी ज़्यादा लाउड है बेस, ठीक है, बेस बास जो भी आप बोलते हो, ठीक है। यहाँ और यहाँ पे देख सकते हो साउंड मोड है। उसके बाद में आपका है BT ब्लूटूथ है। अगर आपको ब्लूटूथ से कनेक्ट करना है तो डायरेक्ट आप ये करोगे तो वहाँ BT लिखा आएगा, ब्लूटूथ से कनेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे फिर साउंड बूफर्स के बारे में है। और यहाँ पे आप देख सकते हो नाइट मोड है, नाइट मोड में डिस्प्ले ऑफ हो जाता है। यहाँ पे आप ब्राइटनेस कंट्रोल कर सकते हो। इसमें 3 ब्राइटनेस है टोटल, 1 2 3। आई थिंक आपको हल्का हल्का स्क्रीन में दिख रहा होगा, या फिर मैं एक बार दिखाता हूँ तो 1 2 3। तो कुछ इस तरीके से ये ब्राइटनेस काम करता है। और ब्लूटूथ क्लिक करोगे तो BT आएगा। तो बहुत सिंपल एज वेल है, मतलब आप देख लो रिमोट कुछ खास नहीं है। बट ये स्पीकर ओ माय गॉड, मतलब ऐसा स्पीकर कमाल का है। मतलब साउंड हो गया, बेस हो गया, क्लिप्स है, मतलब कमाल का स्पीकर है। सो गाइस फाइनली मैंने पूरा सेटअप कर दिया भाई। ये पूरा वायरलेसली चलता है। यहाँ पे मैंने दोनों को एक बस पावर केबल दी दिया जिससे सिर्फ ये हो जाएगा, कहने का मतलब कि जो पावर मिल जाएगा। और मैंने इसको टीवी में कनेक्ट कर दिया ब्लूटूथ की तरफ। ब्लूटूथ से चला सकते हो, HDMI डायरेक्ट केबल लगा सकते हो। उसके बाद में आप इसमें ऑक्स केबल है, वो ऑप्शन है। आपको ऑप्शन ढेरों है, कहीं से भी आप गाना प्ले कर सकते हो। गाना मैं आपको सुनाता हूँ फुल वॉल्यूम करके, सो आप गाना को सुनो। सो यही था कुछ अनबॉक्सिंग एंड साउंड टेस्ट मैंने दिखा दिया। अगर इसको आपको चाहिए एकदम 1 मंथ में यूज करके बताऊं कि एकदम ऑनेस्ट रिव्यू अगर आपको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। लेकिन अभी मैं अगर अपना ओपिनियन सजेस्ट करूं तो ये आप ले सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, Amazon से आप जाके परचेज कर लो। अगर आपको परचेज करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, प्लीज वहीं से जाके परचेज करें। वहां से आपको ऑफर भी मिल सकता है कभी कभी। और इसका जो प्राइस रेगुलर चलता है वो 37,000 है, तो आप जरूर जाके परचेज कर लेना। आशा करता हूँ वीडियो पसंद, अगर कोई वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को छोटा सा लाइक करके जरूर जाना, सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को, नोटिफिकेशन बेल को जरूर क्लिक कर लेना। और कुछ भी होगा सवाल क्वेश्चन वगैरह तो कमेंट कर देना। जय हिंद, वंदे मातरम।